अध्यक्ष महोदय, मैं अत्यंत आपका आभारी हूँ कि ये अत्यंत लोक महत्व का विषय है और जो न सत्ता पक्ष का न प्रतिपक्ष बल्कि संपूर्ण सदन के सभी सदस्य इस बात से सहमत होंगे कि पूरे देश में लगभग 12,93,448 आंगनबाड़ी की बहनें जो कार्यकर्ती के रूप में रात दिन काम करती हैं और लगभग 11,64,178 सहायिका और उत्तर प्रदेश में अकेले 1,54,342 कार्यकर्ती हैं और 1,32,671 हमारी सहायिका। और ये इनका काम पहले केवल ये था कि 3 वर्ष से 6 वर्ष के बच्चों को पुष्टाहार या स्कूल जाने के पहले उनके अंदर उन चीज़ों को समझाने की थी, लेकिन आज केंद्र की भी सारी योजनाओं को लागू करती हैं। अभी चुनाव हम लोगों का ख़त्म हुआ, उसमें बीएलओ की भूमिका निभा रही थी। अब वो संचारी रोग है उसमें भी कर रहे हैं, कोविड के दौरान भी। तो मैं आपके माध्यम से चाहता हूं कि न इनको मैटरनिटी बेनिफिट लीव 2017 के तहत प्रधानमंत्री की पहल पे जो 26 सप्ताह लोगों को मिलता है वो भी नहीं मिलता। ये गर्मियों की छुट्टियों में भी आंगनबाड़ी केंद्र खोलती। इनका मानदेय जैसे उत्तर प्रदेश में 4500, पिछले दिनों हमारी मोदी जी की सरकार ने 1500 बढ़ाया। मैं चाहता हूँ बस केवल मांग आ जाए। हमारी मांग ये है कि पूरे देश की आंगनबाड़ी की बहनों में जो मानदेय एकरूपता हो, उत्तराखंड में 12,000, हमारे यहाँ 4500 प्रोत्साहन और इनको छुट्टियाँ दी जाए और इनको मैटरनिटी लीव के अंतर्गत और इनको माह में केवल 2 छुट्टियाँ मिलती हैं, वो ग्रीष्मकालीन अवकाश भी दिया जाए। धन्यवाद। आंगनबाड़ी बहनों, आप सबने सुना, सांसद हैं जगदम्बिका पाल जी जो कि सिद्धार्थ नगर के डुमरियागंज से आते हैं और उन्होंने एक बार सभी का दिल छू लिया, खास तौर पर मेरा, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी से हैं और पहले ऐसे सांसद हैं जिन्होंने आंगनबाड़ी बहनों की समस्या को संसद में उठाया है और केवल नाम मात्र के लिए 2 लाइनें 1 लाइनें बोल करके केवल पल्ला नहीं झाड़ा है। उन्होंने केवल और केवल आंगनबाड़ी बहनों की ही समस्या को सदन में बोला है, यानी रखा है। और काफ़ी देर तक आपने सुना कि जितना भी उनको समय मिला उस सभी समय में, पूरे समय में उन्होंने केवल और केवल आंगनबाड़ी बहनों, आप सबके मानदेय में वृद्धि के लिए ही सरकार से गुहार लगाई और साथ ही साथ आप सबके द्वारा किए जाने वाले जो अथक काम हैं, प्रयास हैं, सरकार की हर एक योजना, चाहे विभागीय हो या गैर विभागीय हो या आपका जैसे बीएलओ जैसे कामों में आपको लगाया जाए या फिर यूं कहें कोरोना जैसे कामों में भी आपने भूमिका निभाई, उन सभी चीजों को उन्होंने वहां पर सदन में बयां किया है स्पीकर महोदय के सामने। अब निर्भर करेंगी चीजें सरकार पर, स्पीकर महोदय पर, लेकिन ये जो प्रयास हैं, ये जो संभावनाएं बनती हैं, ये अपने आप में खुशी देती हैं, क्योंकि कोई तो है जो आप सब बहनों की आवाज को वहां तक पहुंचा रहा है या मेन जगह पर जा रही हैं और ये प्रयास बहुत ही अच्छे रहे। मैं दिल से कहता हूं जगदम्बिका पाल जी का बहुत बहुत आभार है ऑल इंडिया परिवार की तरफ से और हमारी तरफ से भी। मैं कहना चाहूंगा यहां पर जानकारी को भेजा किसने है और इसके पीछे प्रयास भी किसके रहे उसको भी जान लीजिएगा। हमारे यूनियन की ही बहनें हैं, उनके ही प्रयास रहे हैं। इस मामले में प्रसारण के लिए भी जानकारी आई है जिसको मकबूल आलम जी प्रदेश संरक्षक हैं आंगनबाड़ी कर्मचारी एवं सहायिका एसोसिएशन उत्तर प्रदेश में, जिन्होंने प्रसारण के लिए भेजा है। उन्होंने ये जानकारी भी भेजी और साथ ही साथ उन्होंने लिख करके भी भेजा कि बड़े भाई साहब नमस्कार। तो मैं भाई देखो बड़े नहीं हूं, मैं छोटा भाई हूं आप सबका। आप सब जानते हैं मेरी उम्र आप सबसे बहुत कम है। तो यहां पर उन्होंने लिखा, भाई साहब नमस्कार, आपको हमारी तरफ से अवगत कराना है कि आंगनबाड़ी कर्मचारी एवं सहायिका एसोसिएशन उत्तर प्रदेश के प्रतिनिधि मंडल के द्वारा बिंदुवार अवगत कराया गया था, जो माननीय सांसद जगदम्बिका पाल जी ने लोकसभा क्षेत्र जो 60 डुमरियागंज पड़ता है जहां से आते हैं, उन्होंने भारत सरकार के द्वारा आज लोकसभा में आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, सहायिका बहनें, इनके हित में आज आंगनबाड़ी बहनों की, सहायिका बहनों की आवाज को उठाया है।
ऐसे में माननीय सांसद जी को कोट कोट धन्यवाद है। मैं मकबूल आलम, प्रदेश संरक्षक आंगनबाड़ी कर्मचारी एवं सहायिका एसोसिएशन उत्तर प्रदेश से। इसी प्रकार पूरे देश में सबको प्रयास करना चाहिए, यह मेरा निजी और आप सभी सम्मानित संगठनों से विनती और गुजारिश है। पुनः सभी सम्मानित बहनों और भाइयों से आग्रह करता हूं, आप सभी सम्मानित परिवार को हमारी तरफ से नमस्कार और खुदा हाफिज। तो बड़ा सुकून मिलता है इन चीज़ों को देख करके, क्योंकि ये भाई के भी प्रयास हैं, क्योंकि यही प्रयास हमारे भी लंबे समय से रहे हैं। पिछले कई महीनों से मैं लगातार इसी बात को लेकर के हर चीज़ों में दोहराता हूं कि धरना प्रदर्शन तो अपनी जगह है, लेकिन अगर आप अपने क्षेत्र के नेताओं से मुलाकात करेंगे, अगर उनके जरिए आपकी आवाज़ें संसद भवनों में अगर गूंजेंगी, विधानसभा में गूंजेंगी, लोकसभा में गूंजेंगी, यानी हर एक जगह आपकी आवाज़ अगर गूंजेगी, आपके हक की मांग की जाएगी, तो कहीं ना कहीं सरकार इन चीजों पर विचार करेगी। जिस हिसाब से आपके काम हैं, जिस हिसाब से आपकी सेवाएं हैं, उस हिसाब से आपको मेहनताना नहीं मिलता, ये बात हम जानते हैं। और हमसे बेहतर आप सब बहनें जो काम करती हैं, अपना पसीना बहाती हैं, वो तो जरूर जानती हैं। अब ऐसे में जानना किसको है? सरकार को है, शासन में बैठे नेताओं को है। अब वो जाने और आपके हक की आवाज को वो संसद भवनों में लेकर के जाएं, इसी तरीके से उठाएं, तो कहीं बात कुछ बने। और एक बार बहुत बहुत धन्यवाद यहां पर हमारे इन भाई बहनों को, जिनका एक अथक प्रयास रहा। और अभी हाल ही का इन्हीं का प्रयास रहा था, इन्हीं यूनियन की बहनों का रहा था, प्रतिनिधिमंडल का, जो बहनें अभी आपकी केंद्रीय मंत्री जो बनी है नई वाली, उनसे जाकर के भी उन्होंने मुलाकात किया था। तस्वीरें भी आई थी, जानकारी को भी आपने देखा था, शायद भानुमति बहन ने जानकारी भी भेजी थी। तो ऐसे में ये अच्छे प्रयास रहे। और उस दौरान भी केंद्रीय मंत्री से जो मुलाकात दिल्ली में बहनों की हुई थी, उसमें भी सांसद डुमरियागंज से यही जगदंबिका पाल जी भी वहां पर मौजूद रहे थे, वो भी वहां पर मिलने गए थे। यानी स्वयं भी वो गए थे, आंगनबाड़ी बहनों को अपना ले जा करके प्रतिनिधिमंडल को स्वयं गए थे। आप समझिएगा, इतना हर कोई हर किसी के लिए नहीं करता। तो जगदंबिका पाल जी का वहां पर क्षेत्र की हमारी बहनों के साथ में अच्छा रिश्ता संबंध है। ऐसे में जो है यहाँ पर एक यही भाईचारा है जो आप देख रहे हैं कि वो स्वयं भी गए, समस्याओं को वहां पर केंद्रीय मंत्री को अवगत कराया। उसके बाद जो उनका भी फर्ज था, जो वो खुद स्वयं भी कर सकते थे, उसको भी उन्होंने निभाया। तो आप देखिएगा, लोकसभा में और भी उनके पास कई मुद्दे हो सकते थे उठाने के लिए, लेकिन उन्होंने आपकी आवाज को वरीयता दी और आपकी आवाज को उठाया है। तो कोटि कोटि धन्यवाद सभी बहनों को जो है जगदंबिका पाल जी को देना चाहिए, सम्मानित हैं। और ऐसे में यहाँ पर एक बहुत ही सराहनीय काम उन्होंने किया, वो भी बीजेपी पार्टी में रह करके किया। अब आप सोचिए, ये मत सोचिए कि जरूरी नहीं है बीजेपी पार्टी के नेता अगर आपके क्षेत्र से चुनाव जीते हैं तो वो आपकी इस आवाज को नहीं उठाएंगे। भाई, जो नेता अच्छा है, जो आपके क्षेत्र का आपके लिए अच्छा है, जिसको आपने चुना है, तो आप उससे कह सकती हैं, देखिए वो आपकी आवाज उठाएगा। और ऐसे में उससे से ही आपके कुछ आने वाले समय में कुछ सार्थक परिणाम भी निकलेंगे। अब ऐसे में बहुत बहुत धन्यवाद है जगदंबिका पाल जी को और साथी भाई बहनों को, जिनके अथक प्रयास रहे। उन्होंने अपनी समस्याओं को माननीय जगदंबिका पाल जी को अवगत कराया और उन्होंने अपना पूरा फर्ज निभाया और यहाँ पर संसद में भी आवाज उठाई और बहनों को ले जा करके केंद्रीय मंत्री जी से भी मुलाकात करवाई। इधर बात करते हैं और भी जानकारियों की तरफ आपको ले चलते हैं, क्योंकि और भी जानकारियां इस वीडियो में आपको देनी है। राजवीर सिंह जी हैं जिन्होंने अपने वहां से एक जानकारी भेजी है। रामपुर में एक खबर निकल के आ रही है, डीएम महोदय का एक सख्त एक्शन देखने को मिला है। 11 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका, इनकी सेवा समाप्त कर दी गई है। तो ऐसे में ये कोई छोटी बात नहीं है। जरा ध्यान देना किस वजह से ऐसा हुआ है जो डीएम ने इतना सख्त एक्शन लिया। 11 आंगनबाड़ी और सहायिका की सेवाएं समाप्त कर दी गई, तो इस पर विचार बनता है। ये 30 जुलाई को कल आर्टिकल वहां पर प्रकाशित हुआ है। रामपुर में आंगनबाड़ी केंद्रों से लगातार अनुपस्थित रहने और अपने दायित्वों का ठीक से निर्वहन न करने के कारण 11 आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका, इनकी सेवा समाप्त कर दी गई है। जिलाधिकारी जोगिंदर सिंह ने बताया कि इन कार्यकर्ती और सहायिकाओं को 29 जुलाई को कलेक्ट्रेट में उपस्थित होने का नोटिस दिया गया था।
इनमें से केवल एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ती हेमा सैनी ने उपस्थिति दर्ज कराई, लेकिन उनके उत्तर संतोषजनक नहीं थे। सेवा समाप्ति की कार्रवाई में शामिल आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं में तहसील स्वार के केंद्र लखीमपुर की रेहाना, चौखंडी केंद्र की परमजीत कौर, आरसल पार्सल केंद्र की जो है यहाँ पर तबस्सुम, मुंशीगंज केंद्र की बीना, नवाबगंज पार्सल की और भी बहनें हैं, उन सबके नाम यहाँ पर दर्शाए गए थे। फिलहाल आर्टिकल में बस इतना ही यहाँ पर पहले स्क्रीनशॉट में दिखा है और इतनी सी एक जानकारी निकल करके आई। वहीं मैं एक बात दोहराना चाहूँगा और कहना चाहूँगा कि आप सब बहनें जो ऑल इंडिया की दर्शक हैं उनको तो हर एक जानकारी पता रहती है, उनके स्तर पर इस तरह की कार्रवाइयाँ नहीं होती। जो बहनें ऐसी हैं जिनको न खबरों से लेना देना है न किसी चीज़ से, शायद उन तक जानकारी ही नहीं पहुँच पाती कि कब क्या हो रहा है, क्या क्या सिचुएशन बन रही हैं, कैसे क्या करना है। तो ऐसे में उनको इन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कभी जांच पहुंच जाती है तो वो सेंटर पर नहीं मिलती, जिस वजह से कार्रवाई, ऐसे मामले कहीं देखने को मिलते हैं। लेकिन फिलहाल मैं यही कहना चाहूँगा कि कोई भी बहनें इस तरह की जो घटनाओं में लिप्त ना हो जिससे आपकी ताकत कमजोर हो, क्योंकि जितनी ज़्यादा बहनें नौकरी से बाहर हो जाएंगी, सेवा से बाहर हो जाएंगी, उतना आप सब बहनों की ताकत ही तो समझ लीजिएगा कि कम हो रही है। भले ही वो उन्होंने सेंटर ना खोला हो गलत तरीके से, यानी वो जाति ना हो, उनकी गलती हो, इस वजह से हटाई गई नौकरी से, लेकिन फिर भी या तो सरकार नई बहनों की भर्ती समय पर कर ले, चूंकि भर्तियां हो नहीं पा रही हैं और ऐसे में नौकरियों से लोगों को हटाना, फिर बेशक जो है यहाँ पर वो गलत काम की वजह से हटाई जा रही है, वो तो लाजमी है हटाना, क्योंकि कोई काम नहीं करेगा, सेंटर नहीं खोलेगा तो कार्रवाई तो होनी तय है नियम के हिसाब से। बाकी भर्तियां कर ली जाएं इन पदों पर जल्द से जल्द तो और अच्छा रहेगा, ताकि विभाग को अपनी बहनें मिल जाएं और वहां पर कोई अच्छे तरीके से फिर संचालन करे। और ऐसे में कहना चाहेंगे और जो 2-2, 3-3 सेंटरों का बहनों के ऊपर भार है वो भी समाप्त हो जाए, तो वैकेंसी भी निकालनी अति आवश्यक है। पूनम जी बलरामपुर से हैं, उन्होंने अपने वहां से एक मैटर भेजा था, देखिएगा बलरामपुर में क्या चल रहा। यहाँ पर कुछ मैसेज उन्होंने फॉरवर्ड करके भेजे हैं। लिखा है, भैया जी ये मैसेज हमारे परियोजना कार्यालय से आया है, हम लोग क्या करें। इसमें लिखा है, सभी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता अपने पास से केंद्र में बच्चों के बैठने के लिए चटाई या दरी खरीदने और प्रतिदिन बच्चों को खाना खाते हुए फोटो ग्रुप पर भेजें, अति आवश्यक है। डीपीओ मैडम का आदेश है, जिसकी फोटो नहीं आएगी उसको अनुपस्थित मानते हुए उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर दी जाएगी। दिक्कत इस बात से नहीं है कि खाने की फोटो भेजो, ये करो वो करो, उपस्थिति लगाओ। दिक्कत इस बात से है कि अपने पास से केंद्र पर बैठने के लिए चटाई और दरी खरीदने का यहां पर बात कहा जा रहा है, जो कि अपने आप में एक समस्या है बहनों के लिए। अब आप सोचिए, इस 4500 की नौकरी में क्या आंगनबाड़ी अपनी जेब से चटाई दरी खरीदेगी बच्चों के बैठने के लिए? क्या शासन इतना लाचार हो गया, विभाग इतना लाचार हो गया है कि चटाई दरी मुहैया नहीं करा पा रहे हैं? जरा सोचिए। और ये भी मैसेज ऐसे लिखे गए हैं, मुख्य सेविका ध्यान दें, जो आंगनबाड़ी के पास इतना पैसा आता है कि एक वजन मशीन खरीदी जा सकती है और दरी भी। यानी इस तरह से अधिकारी सुपरवाइजरों को, उनके ऊपर के अधिकारी ये हवाला दे रहे हैं। जाहिर सी बात है सीडीपीओ लोगों का ही मैसेज होगा जो सुपरवाइजरों को निर्देश दे रहे हैं, क्योंकि इसमें यह भी कहा जा रहा है डीपीओ महोदय का आदेश है, तो डीपीओ महोदय से नीचे, सुपरवाइजर से ऊपर, बीच की कड़ी सीडीपीओ महोदय हो गए। अब ऐसे में यहां पर देखने को मिल रहा है कि ये हवाले दिए जा रहे हैं कि सुपरवाइजरें ध्यान दें, आंगनबाड़ी के पास इतना पैसा आता है कि एक वजन मशीन खरीदी जा सकती है और दरी भी। आंगनबाड़ी को 4500 रुपया केंद्र से मिलता, 1500 रुपया यूपी सरकार से मिलता, 6000 रुपया यूपी में मानदेय है। जरा सोचें ये अधिकारी महोदय 6000 रुपए में वो घर के खर्चे चलाएं या इस पैसे से वजन मशीन खरीदें, दरी खरीदें, ये खरीदें। जरा सोचिए कितना ज्यादा पैसा आता है इनकी नजरों में, तो समझ में ही नहीं आता। और यहाँ अधिकारी कई जगह तो ऐसे हैं 50 हजार 60 हजार 70 हजार सैलरी पा रहे हैं, फिर भी पेट नहीं भर रहा और आंगनबाड़ी का जगह जगह शोषण करते नजर आते हैं। कभी एमपीआर रिपोर्ट के नाम पर, कभी कुछ तो कभी कुछ, इस तरह से भी चीजें चलती हैं। अब आप देखिएगा बहनें काफी परेशान हैं। इनका कहना भी है कि भैया जी हम लोगों का तो कितना पैसा मिलता है कि हम लोग ये सब सामान खरीदें, हम सब बहुत परेशान हो गए हैं। जून माह का मानदेय भी नहीं आया, कम से कम 30-40 लोगों का, हमारी भी जो है मानदेय नहीं आया। तो इनके वहां परियोजना में ही आप देखिएगा कैसे अधिकारी हैं जो 30-30, 40-40 बहनों का मानदेय नहीं आ रहा है और वो ऐसे हवाले दे रहे हैं कि अपने पास से वो दरी खरीदे, ये खरीदे, वो खरीदे। ये अपने आप में चीजें ठीक नहीं है। मैं कहना चाहूंगा इन बहनों को, क्योंकि
यहां पर अगर ऐसी सिचुएशन आपके सामने है, ऐसा कुछ हो रहा है, आपके पास साक्ष्य सबूत है परियोजना कार्यालय के ग्रुपों के, धड़ाधड़ स्क्रीनशॉट लीजिए हर एक बहने और उन स्क्रीनशॉट को ले जाकर के डीएम महोदय को पेश कीजिए और उनको बताइए इस तरह से अधिकारी दबाव बना रहे हैं, अनावश्यक रूप से बताइए हम 6,000 रुपए में हम विभाग की योजनाओं को कैसे संचालित कर पाएंगे। जहां कहीं ट्रेनिंग होता है उसमें भी हम लोग पैसा अपने ही लगाते हैं, कोई टीएडीए नहीं मिलता है, कोई यात्रा भत्ता नहीं मिलता, तो हम वहां भी अपना पैसा खपाते हैं। अब आप जरा सोचिए, ऐसी सोच अधिकारी रख रहे हैं कि बहुत ज्यादा पैसा मानो उनको मिल रहा हो। तो यहां पर ये सिचुएशन इनके सामने, इनके लिए यही कहना है, अगर भ्रष्टाचारी है, शोषण हो रहा है अनावश्यक रूप से, तो आप बहने एंटी करप्शन ब्यूरो को सूचित करें और रंगे हाथों ताकि चीजें सामने आए। वहीं दूसरी बात, वैसे भी आप अगर इस तरह के हवाले दिए जा रहे हैं, अपने आप से खरीदने के लिए कहा जा रहा है, जब दबाव बनाया जा रहा है, तो आप डीएम के पास भी सभी बहनें वहां शिकायत कर सकती हैं लिखित तौर पर और फिर वो अपने हिसाब से भी चीजों को देख सकते हैं। इधर बात करें मनोज जी की जो प्रयागराज से हैं, इन्होंने कहा है लगता है मुख्यमंत्री जी का जो वेतन है वो भी हम आंगनबाड़ी के पास ही आ जाता है, इसीलिए अन्य पैकेज मिल जाता है हम लोगों को, इस तरह से वो बात कहते हैं। यानी कल योगी जी के कई बयान रहे जिसमें फिक्स मानदेय की वो बार बार बातों को दोहरा रहे थे, तो उन्हीं चीज़ों को लेकर के प्रतिक्रियाएं भी देखने को मिली। बहुत सारे कमेंट्स कल वीडियो में जो है देखने को मिले, तो ये सब चीज़ें देखने को मिली हैं। वहीं कहना चाहेंगे प्रयासों को बिल्कुल भी मत रोकिएगा। शासन में सत्ताधारी सरकार या हमारे मुख्यमंत्री महोदय स्वयं अगर नहीं भी सोच रहे हैं आंगनबाड़ी बहनों की दशा के प्रति, तब भी जो नेता लोग हैं अगर वो सदनों में आवाज़ उठाएंगे तो मुद्दे पर सरकार विचार करने के लिए मजबूर जरूर होगी। उनको भी लगेगा कि हर क्षेत्र से हर एक नेता जब मांग कर रहा है तो ये मुझे डिमांड पूरी करनी होगी, क्योंकि जो सदन में गूंजेगा वो मैदान में आपको देखने को मिलेगा। तो ऐसे में हर एक नेता से प्रयास कीजिए कि वो आपकी आवाज को उठाएं, सदन में वो गूंजे। और जैसे कि हमारे जगदम्बिका पाल जी जो सांसद हैं डुमरियागंज से, उन्होंने बड़े ही अच्छे ढंग से उन्होंने सारी बातों को रखा है और साथ ही साथ उन्होंने आंगनबाड़ी बहनों आपके द्वारा किए जा रहे तमाम जो अथक प्रयास हैं उनकी भी वहां पर चर्चा सदन में सबके सामने की है। और बाकी आप देखिएगा हर एक क्षेत्र से तमाम नेता हैं जिनका आंगनबाड़ी बहनें भी खूब सपोर्ट करती हैं, लेकिन उनसे एक बार ये नहीं कह पाई कि आप जरा आंगनबाड़ी हमारी यानी समस्याओं को सदन में एक बार उठाइए, जरा कह के देखिए। अगर आप या आपके परिवार के जो घर के लोग हैं अगर खूब चुनाव रैलियों में जाते हैं आपके क्षेत्र के नेताजी की रैलियों में, तो कम से कम इतना तो फर्ज नेताजी का भी बनता है कि वो आपकी आवाज को उठाएं। उम्मीद करते हैं आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।